बदलते मौसम में जिसको देखो हर उस चीज में छींक है। कहीं पर किसी ने डीओ लगाया तो छींक, कहीं किचन में मसाला बन रहा है तो छींक, कहीं से आप बेड से बाहर ठंडे से गरम, गरम से ठंडे में गए तो छींक। तो क्या करेंगे, अब 7-8 दाने कलौंजी के लें, उसके अंदर 2 चम्मच जैतून का तेल और 1 चम्मच इसबगोल, इनको मुंह में डालें सुबह खाली पेट, और ऑयल को मुंह में ऐसे से घुमाएं जिप्स, और उसको थोड़ा थोड़ा बाइट करें अच्छा सा, कम से कम 3 से 5 मिनट तक बाइट करके उसको अंदर निगल लें, और ऊपर से 1 ग्लास हल्का आधा ग्लास गुनगुना पानी पी लें। 15 मिनट तक कुछ नहीं खाना है। अब धीरे धीरे ये सेवन कीजिए और फिर देखिए छींक कहाँ गायब होती है।